हेलो फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं कैमलिन की 2-in-1 ज्योमेट्री एंड पेंसिल बॉक्स की। ये दोस्तों काफी अच्छी ज्योमेट्री एंड पेंसिल बॉक्स है। दोस्तों पहले हम इसके एमआरपी की बात करते हैं। इसकी दोस्तों एमआरपी है 200 रुपीज। अब हम इसके सामान के बारे में बात करते हैं। इसमें है दोस्तों एक कंपास, एक सेट स्केल 45 डिग्री, एक प्रोटेक्टर 180 डिग्री का, एक 0.7 mm की पेंसिल, एक 2.0 mm की पेंसिल, एक डिवाइडर, एक सेट स्केल 60 डिग्री, एक इरेजर, एक शार्पनर, एक स्केल 15 सेंटीमीटर का, एक हाफ साइज पेंसिल 0.7 mm की और एक दोस्तों लेड ट्यूब है 0.7 mm की। चलिए अब हम आपको इसे खोल के भी दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसका दोस्तों जो सामान है वो सारा कैमलिन का है। यह है दोस्तों 0.7 mm की लेड पेंसिल। ये देखिए, इसकी भी दोस्तों क्वालिटी काफी अच्छी है। ये देखिए, इसके पीछे भी इरेजर लगी है। ये है दोस्तों 2.0 mm की पेंसिल। ये देखिए, इसमें दोस्तों इन्होंने 2.0 mm के लेड नहीं दिए हैं। ये देखिए, आप इसे पीछे से शॉप कर सकते हैं, ऐसे निकाल के ये आप ऐसे इसको शॉप कर सकते हैं। दोस्तों अब बारी आती है इसकी इरेजर की। ये देखिए, चलिए अब हम इसके स्केल के बारे में बात करते हैं। यह दोस्तों 15 सेंटीमीटर का स्केल। अब इसके बाकी सामान को भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसका डिवाइडर काफी अच्छा है। ये काफी थोड़ा ये टाइट भी है। ये देखिए, इन्होंने इसमें कर्व्स से दिए हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, इसकी कंपास भी डिवाइडर की तरह ही है। दोस्तों इसके डिवाइडर और कंपास की भी क्वालिटी काफी अच्छी है। ये देखिए दोस्तों, इन्होंने बिल्कुल छोटी सी एक लेड पेंसिल दी है। ये है दोस्तों 0.7 mm की। ये देखिए, अब दोस्तों इसे आप अपनी कंपास में लगा सकते हैं। ये है दोस्तों शार्पनर। ये देखिए, इन्होंने 0.7 mm के लेड भी दिए हुए हैं, लेकिन इन्होंने 2.0 mm के लेड नहीं दिए। ये है दोस्तों प्रोटेक्टर 180 डिग्री का। ये है सेट स्केल 45 डिग्री का और ये है दोस्तों सेट स्केल 60 डिग्री का। दोस्तों आप इसमें से ये निकाल के आप इसे एक पेंसिल बॉक्स की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस दोस्तों यही था इस वीडियो में। हम आपको मिलेंगे अगली वीडियो में।